नमस्कार दोस्तों, जीवन जड़ी बूटी में आपका फिर से एक बार मनपूर्वक स्वागत। मित्रों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कटकरंद की पहचान और इसके उपयोग। जो सामने वनस्पति दिख रही है इसे कटकरंद, लताकरंद, पुतीकरंद के नाम से जाना जाता है। मराठी में सागरगोटा कहा जाता है। मित्रों, ये वनस्पति शुगर के बीमारी के लिए रामबाण है। तो शुगर के मरीज़ों को क्या करना है, इस कटकरंद के बीजों को लेकर इसका चूर्ण बनाना है और इस चूर्ण को 2-2 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम फंकी के साथ पानी के साथ लेना है। ये देखिए, मैं आपको इस पौधे को ठीक से दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जो पूरे पौधे में पत्ते से लेकर डाली तक, फल तक सब कांटे ही कांटे होते हैं इस वनस्पति में। तो मित्रों, आप इसके फलों के बीजों का चूर्ण यदि 2-2 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम करते हैं तो आपकी डायबिटीज़ शुगर नियंत्रित रहती है और इससे आपको इंसुलिन लेने की भी, कुछ दिनों के सेवन से इंसुलिन लेने की भी आवश्यकता नहीं रहती। तो मित्रों, यदि आपको उल्टी हो जाए तो उल्टी में क्या करना है, इसके बीजों का चूर्ण 3 ग्राम शहद के साथ चटाने से किसी भी प्रकार की उल्टी होती होंगी तो उल्टी में पूर्णतः आराम हो जाता है। हाइड्रोसिल अंडरवृद्धि में इसके पत्तों का पेस्ट बनाकर यदि आप गर्म कर हाइड्रोसिल पर लगाते हैं तो हाइड्रोसिल में का सब पानी, अंडाशय का सब पानी दूर हो जाता है। अस्थमा में इसके बीजों का काढ़ा 5 या 10 ml की मात्रा में पिलाने से दमा, खांसी, कफ, बलगम खांसी ये पूरी तरह दूर हो जाती है। ये देखिए, ये इसके फल है, सब काटी होते और इसके अंदर ये 2 बीज लगे होते। हर फल में 2 बीज तपकिरी कलर के होते। ये बीज बहुत कड़वे होते हैं, लेकिन शुगर को नियंत्रित करने में काफ़ी अच्छा उपयोग इसका होता है। तो मित्रों, दमा, अस्थमा में इसका काढ़ा बनाकर 5 या 10 ml की मात्रा में लेने से दमा, चाहे पुराने से पुराना दमा क्यों ना हो, उसमें आशातीत लाभ होता है। मित्रों, यदि खांसी में आप इसके बीजों की माला, हमारे देहात में, हमारे आदिवासी भाग में इसके बीजों की माला खांसी के लिए पहनाई जाती है। तो एक चमत्कारिक प्रयोग है। यदि इसकी माला गले में पहनाई जाए तो खांसी छूमंतर हो जाती है। मतलब 2 या 3 दिन में खांसी पूरी तरह ठीक होती है। खांसी के लिए और भी एक इसका अच्छा उपयोग है। ये इसके बीजों को आपको आग में भूनना है और आग में भूनकर इसके बीजों का चूर्ण शहद के साथ चटाने से सब प्रकार की खांसी, चाहे वो कौन सी सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, खांसी में भरपूर आराम हो जाता है। और भी इसके बहुत अच्छे उपयोग है। जो बवासीर में यदि खूनी या बादी बवासीर हो गई हो तो बवासीर में इसके पत्तों का रस आधा कप की मात्रा में दिलाने से दोनों भी प्रकार की बवासीर में तुरंत आराम हो जाता है। यदि आपको बवासीर में तकलीफ है तो इसके पत्तों की पेस्ट भी लगाकर आप बवासीर के जगहों पे लगा सकते हैं। या तो फिर आप इसके कटकरंद के मूल को गोमूत्र में घिसकर बवासीर पर लगाते हैं तो बवासीर में पूर्णतः आराम हो जाता है। आपको यदि पथरी हो गई हो, स्टोन हो गया हो, तो आप ऐसे में क्या करें, इसके बीजों का चूर्ण 2-2 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ दिन में से 3 बार चटाने से आपकी पथरी टूट फूट कर बाहर निकल जाती है। और भी इसके बहुत से उपयोग है, किंतु एक ही वीडियो में इतने सारे उपयोग बताना समय के अभाव से होता नहीं है। तो मित्रों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।